आइए नया आइटम देखिए, रेडीमेड बच्चा। हाँ दिखा रहे, खाली फूक मारना है, 2 बार हाथ सटाएगा, ये पापा कहेगा, मुट्ठी बंद खोलिए और रोना चालू हो जाएगा। खाली हवा मारना है। और ये 2 बार ये चपकाइए, पापा पापा आया। खाली पापा आया भी आता है। अल्लाह पापा आया। चाचा भी है। फूक मारना है खाली। पापा जब बच्चे को पैसा चाहिए तो बहुत प्यार से पापा बुलाता है, तो आप हल्का हवा मारिए, 2 बार चिपकाइए, पापा प्यार से बुलाएगा। पापा नहीं सुन रहे, बच्चे को गुस्सा आ गया, तेजी अब अगर ये फिर 2 बार चिपकाइए, गुस्से में पापा बुलाएगा।